तो आपका स्वागत है हमारा मिनी व्लॉग के अंदर। कुछ दिन पहले हमारे इस लेडू की वाइफ का बेचारी एक्सपायर हो गई थी, जिसकी वजह से रोज़ अकेली होती थी, आवाज़ें करती थी। जिसकी वजह से हमने सोचा कि यार अब इस लेडू को हम आज़ाद कर दें, लेकिन नहीं यार, बाहर चील कबूतर तो बहुत होते हैं। तो हमने सोचा कि हम इसके लिए एक न्यू पार्टनर लेके आएंगे इसके लिए। तो इस चैनल पर आप जल्द अज जल्द 1K सब्सक्राइबर करा दें तो हम अगली वीडियो में इसका एक पार्टनर लेके आएंगे। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में।